हेलो गाइस, वेलकम टू राजीव जोशी ब्लॉग। तो गाइस, जब भी आप हमेशा रोड पे चलें तो बड़े बड़े जितने भी ट्रैफिक्स को जो मतलब वो करते हैं, टाइट करते हैं, ट्रैफिक को जाम करते हैं, ऐसे बड़े बड़े ट्रक, उनके साथ कभी रेस ना लगाएं। वैसे सड़क के किनारे कभी पार्क ना करें, जहाँ पे पार्किंग हो तो वहाँ पे ट्रक पार्क करें, ऐसे कभी ना करें, क्योंकि इससे तेरा बड़ा मतलब एक्सीडेंट का रिस्क रहता है ना।